Dear students, today we are going to learn the fifth chapter of your English General of class 10th. आज हम आपकी कक्षा 10वीं की जनरल इंग्लिश का 5वां चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं। इस चैप्टर में एक ऐसे व्यक्ति की कहानी बताई गई है जो कि एक ही बात को लगातार सोचता रहा और अंततः अंत मैं नहीं बताऊंगा। पहले इस चैप्टर को पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या हुआ इसमें। चैप्टर का नाम है द स्नीज। द स्नीज। स्नीज मीन्स छींक होती है जो सामान्यतया हर व्यक्ति को आती है। कई बार एलर्जी की वजह से, कई बार किसी वजह से भी, मतलब कोई पर्टिकुलर रीजन नहीं होता है, लेकिन ये बात जरूर है कि छींकते सभी लोग हैं। द नेम ऑफ द चैप्टर इज द स्नीज, वो खास छींक जिसके बारे में यहाँ बताया गया है। ओके, यहाँ हम लोग पैराग्राफ बाई पैराग्राफ इसको समझते हैं। साथ में पढ़ते समय जो भी डिफिकल्ट वर्ड्स आएंगे उनको मैं यहाँ बताता चलूँगा। आप लोग अपनी नोटबुक पास में रखें और जो भी कठिन शब्द हैं उनकी मीनिंग्स लिखते जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। वन ब्यूटीफुल इवनिंग, एक खूबसूरत शाम, इवान चर्वियाकॉफ, ध्यान से पढ़िएगा नाम, इवान चर्वियाकॉफ, अ माइनर ऑफिशियल, was sitting in the opera house. वन ब्यूटीफुल इवनिंग, एक खूबसूरत शाम, इवान चर्वियाकॉफ, जो कि एक माइनर ऑफिशियल था, एक छोटा अधिकारी था, was sitting in the opera house, opera house में बैठा था। opera house मीन्स ऐसी जगह जहाँ नाटक का सजीव प्रस्तुतिकरण होता है, जहाँ नाटक वगैरह प्रस्तुत किए जाते हैं। वॉचिंग अ फेमस ऑपेरा, और वो वहाँ एक फेमस प्रसिद्ध ऑपेरा यानी नाटक देख रहा था। वॉचिंग, देख रहा था। एज ही सैट देयर, जब वो वहाँ बैठा था, he felt extremely relaxed. He felt extremely relaxed. Extremely means बहुत ज़्यादा, relaxed means आराम या रेस्ट की अवस्था में। वो बहुत ही रिलैक्स या आराम महसूस कर रहा था। एंड हैप्पी, और खुश भी था। बट सडनली हिज फेस ग्रू रिंकल्ड, यहाँ W साइलेंट है, रिंकल में WRINKLED, रिंकल्ड। रिंकल्ड मीन्स होता है चेहरे पर झुर्रियां आना, चेहरे पर सिकन या सिकुड़न पड़ना। सडनली, अचानक, उसके चेहरे पर सिकुड़न आई। हिज आइज रोल्ड, उसकी आंखें गोल गोल घूमी। एंड ही हेल्ड हिज ब्रेथ, और उसने अपनी सांस को रोका। ब्रेथ, अगर BREATH में ई साथ में जुड़ जाए तो ये ब्रीद हो जाता है, जो कि वर्ब है, लेकिन यहाँ ब्रेथ है, ये नाउन है। ना यहाँ सांस है, हवा, सांस जो हम लेते हैं। ही टुक ऑफ हिज ग्लासेस, यहाँ टुक ऑफ है। टुक ऑफ एक फ्रेजल वर्ब है। टुक ऑफ मीन्स होता है उतारना। ही टुक ऑफ हिज ग्लासेस, उसने अपने चश्मे उतारे। ग्लासेस यहाँ चश्मों को कहा गया है। बेंट फॉरवर्ड, बेंड से बना है, BEND, बेंड माने झुकना होता है, और चूंकि ये पास्ट है, कहानी है, बेंट फॉरवर्ड, आगे की तरफ झुका। बैकवर्ड, पीछे की तरफ, फॉरवर्ड, आगे की तरफ। एंड जब आगे झुका और क्या किया, सॉरी, ऐसा उसने भी किया होगा, उसको भी छींक आई। उसमें लिखा है छू, वो एक एक्सप्रेशन है कि ऐसा हुआ होगा। ही स्नीज्ड,
उसने छींका। तो ये इसका पहला पैराग्राफ था। चलिए दूसरे पैराग्राफ को पढ़ते हैं। नाउ स्नीजिंग इज नॉट प्रोहिबिटेड। प्रोहिबिटेड मतलब होता है निषेध या मनाही। नाउ स्नीजिंग इज नॉट प्रोहिबिटेड। स्नीजिंग में रोक नहीं है, छींकने में कोई रोकथाम नहीं है, कोई मना नहीं करता है कि आप छींके नहीं। टू एनीवन, किसी के प्रति, किसी को भी। पेजेंट्स स्नीज, छोटे किसान छींकते हैं। पेजेंट्स, पेजेंट्स किसान। एंड चीफ्स ऑफ पुलिस स्नीज, जो पुलिस का चीफ होता है, पुलिस का मुखिया होता है, वो भी छींकता है। एंड इवन पॉलिटिशियंस स्नीज, यहां तक कि पॉलिटिशियंस जो होते हैं, राजनेता जो होते हैं, वो भी छींकते हैं। एवरीवन स्नीज, सब छींकते हैं। नेचुरली, स्वाभाविक रूप से, चर्बियाकॉफ डिड नॉट फील embarrassed. Cherebyakov did not feel, past indefinite tense है। Cherebyakov did not feel, चर्बियाकॉफ ने भी कुछ महसूस नहीं किया। क्या महसूस नहीं किया? embarrassed, इसको बोलते हैं embarrassed, मीन्स असहज। उसने भी अपने आप को असहज महसूस नहीं किया। at what he had done, जो भी उसने किया था, क्योंकि सब छींकते हैं। He wiped his nose, wipe means होता है पोंछना। He wiped his nose, उसने अपनी नाक पोंछी। With his handkerchief, handkerchief, यहां हैंड कर चीफ नहीं है, इसको हैंकरचीफ बोलते हैं। इसमें बीच के कुछ वर्ड्स रिडल्स साइलेंट है। हैंकरचीफ, उसने अपनी रुमाल से अपनी नाक को पोंछा। एंड glanced about him, अपने आप को देखा। glanced का मतलब होता है सरसरी तौर पर देखना। politely, टू विनम्रता से, politely means विनम्रता से, to make sure that he had not disturbed anyone, ये देखने के लिए कि उसने किसी को डिस्टर्ब तो नहीं किया। by his sneezing, अपनी छींक के द्वारा, उसकी छींक से किसी को कोई असुविधा तो नहीं हुई, यह उसने नाक को पोंछते हुए देखा। आप वीडियो को बीच में रोककर और जो भी कठिन वर्ड्स की यहाँ मीनिंग बताई जाती है उनको आप अपनी नोटबुक में लिखते जाएंगे, ताकि आप जब भी अपने से पाठ को पढ़ने का प्रयास करें तो आप उस पाठ को समझ सकें। एंड देन ही फेल्ट deeply ashamed, ashamed, ashamed means शर्मिंदा होता है। वो जब चारों तरफ देखा तो देखने के बाद बहुत ज्यादा शर्मिंदा महसूस किया, शर्म उसको आई। कारण क्या था? He saw that, उसने देखा कि an old man, एक बूढ़ा व्यक्ति, who was sitting, जो बैठा था, इन फ्रंट ऑफ, ये इकट्ठा है, इन फ्रंट ऑफ, इन फ्रंट ऑफ मीन्स होता है बिफोर समवन, सामने, किसी के सामने। इन फ्रंट ऑफ हिम, जो उसके सामने बैठा था, वाज पेनफुली वाइपिंग हिज बैल्ड स्पॉट, वो कठिनाई से, बड़े कष्ट से अपने बैल्ड स्पॉट को, गंजे सर को पोंछ रहा था, वाइप कर रहा था। एंड द बैक ऑफ हिज नेक, और अपने गर्दन के पीछे भी पोंछ रहा था। बैक ऑफ हिज नेक, गर्दन के पीछे का हिस्सा। विथ हिज ग्लव, अपने ग्लव्स से, दस्तानों से। एंड मटरिंग समथिंग, और कुछ बड़बड़ा रहा था। मटरिंग मीन्स टू स्पीक समथिंग विच इज नॉट क्लियरली ऑडिबल, जो ठीक से समझ में न आए। ही वॉज चर्बियाकॉफ रिकॉग्नाइज्ड, यहां इसको ऐसे पढ़िए, चर्बियाकॉफ रिकॉग्नाइज्ड को अभी छोड़ दीजिए
और ही वाज को यहां जोड़िए तो बनेगा ही वाज जनरल विजराफ, ही वाज जनरल विजराफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हाईवे। वो बूढ़ा व्यक्ति कौन था? जनरल बिजराफ था, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ हाईवे, राजमार्ग मंत्रालय का, राजमार्ग विभाग का जनरल था। ये चर्बी काफ को महसूस हुआ, चर्बी काफ ने पहचाना। इसका मतलब बीच में जो चर्बी काफ रिकॉग्नाइज्ड लिखा है, रिकॉग्नाइज्ड का मतलब होता है पहचानना। तो चर्बी काफ ने क्या पहचाना कि वो जो बूढ़ा व्यक्ति है जिस पर उसने छींका है वो जनरल बिजराफ हैं, डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज के। अब आप यहां देखेंगे बहुत सारे इसमें कोटेशन वाले वर्ड्स हैं, कोट अनकोट वाले वर्ड्स हैं, जिसमें सिंगल या डबल इन्वर्टेड कामाज का यूज किया गया है। और जहां सिंगल या डबल इन्वर्टेड कामा का यूज किया जाता है, इसका मतलब उसको किसी ने नरेट किया है, उसको किसी ने कहा है। तो ये आपको ध्यान रखना है। आई स्नीज्ड ऑन हिम, थॉट चर्बियाकाप। चर्बियाकाप ने सोचा, थॉट थिंक से बना है थॉट। चर्बियाकाप थॉट आई स्नीज्ड ऑन हिम, मैंने छींका ऑन हिम, उस पर। चर्बियाकाप ने सोचा कि मैंने उस पर छींका है। ही इज नॉट माई चीफ, यद्यपि वो मेरा मुखिया तो नहीं है, मेरे विभाग का तो नहीं है, बट स्टिल इट इज ऑकवर्ड, बट स्टिल फिर भी इट इज ऑकवर्ड। ऑकवर्ड मीन्स होता है डिसरिस्पेक्ट, अपमानजनक, बेहुदा, भद्दा। आई मस्ट अपोलोजाइज, आई मस्ट अपोलोजाइज, मुझे माफी मांगनी चाहिए। अपोलोजाइज मीन्स माफी मांगना। चर्बियाकॉफ क्लियर्ड हिज थॉट, थॉट मीन्स गला, क्लियर मीन्स साफ करना। चर्बियाकॉफ क्लियर्ड हिज थॉट, उसने अपना गला साफ किया। शिफ्टेड हिमसेल्फ फॉरवर्ड, शिफ्ट का मतलब होता है किसी चीज को एक जगह से दूसरी जगह रखना। उसने अपने आप को शिफ्ट किया आगे की तरफ, फॉरवर्ड, आगे की तरफ झुका। एंड विस्पर्ड, विस्पर्ड मीन्स होता है फुसफुसाना। स्पीक वेरी क्वाइटली इन द जनरल्स ईयर, जनरल्स के ईयर में उसने फुसफुसाया। क्या फुसफुसाया? आई बेग योर पार्डन, मुझे क्षमा कीजिए। आई बेग योर पार्डन ये एक फ्रेज है, मुझे क्षमा कीजिए या मैं माफी मांगता। पार्डन मीन्स होता है क्षमा या माफी। योर एक्सीलेंसी, हे महोदय। एक्सीलेंसी में पहले भी हम लोग जो हमसे बड़े सीनियर होते हैं, राजा महाराजा, उनके लिए भी इस संबोधन को यूज करते हैं। हे महोदय, मुझे क्षमा कीजिए। स्नीज्ड ऑन यू, मैंने आप पर छींका। आई एक्सीडेंटली, और फिर देखिए डैट डैट डैश लिखा है, डॉट डॉट डॉट। इसका मतलब वो और कुछ बोलने वाला था, लेकिन उसकी बात को बीच में किसी ने काटा है, ये इसका मतलब है। आई एक्सीडेंटली स्नीज्ड ऑन यू, ऐसा कहने वाला था वो कि मैं दुर्घटनावश, गलती से आपके ऊपर छींक दिया। तो जनरल कहता है नेवर माइंड, नेवर माइंड, आप उस चीज को गौर मत कीजिए, उस चीज को छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं। फॉर हेवेंस सेक, भगवान के लिए। एक्सक्यूज मी, मुझे माफ कीजिए, मुझे क्षमा कीजिए। आई डिड नॉट मीन टू, मेरा यह मतलब नहीं था। तो जनरल कहता है, ये दोनों की आपस में बातचीत चल रही है। जनरल कहता है ओह सिट डाउन प्लीज, अरे बैठ भी जाओ। लेट मी लिसन, मुझे सुनने दो। लेट मी या लेट के साथ जब हम कुछ ऐसा सेंटेंस बनाते हैं तो इसका मतलब होता है मुझे ऐसा करने दें या चलिए ऐसा करें। लेट मी लिसन, मुझे सुनने दो। टू व्हाट इज बीइंग सेड, टू व्हाट, जो इज बीइंग सेड, कहा जा रहा है, ये पैसिव वॉइस है। व्हाट इज बीइंग सेड, जो कहा जा रहा है, मतलब नाटक में जो चल रहा है उसको सुनने दो, कहने का मतलब ये।
चरबियाकॉव वाज टेरिबली कंफ्यूज्ड। टेरिबली मीन्स होता है एक्सट्रीमली, वेरी बिग इन अमाउंट, बहुत ज्यादा। चरबियाकॉव वाज टेरिबली कंफ्यूज्ड। चरबियाकॉव बहुत कंफ्यूज था। ही स्माइल्ड इडियाटिकली, ध्यान से सुनिए, ही स्माइल्ड इडियाटिकली। इडियाटिकली मीन्स होता है बेवकूफीपूर्ण या मूर्खतापूर्ण। एंड बिगेन वॉचिंग द अपरा अगेन, फिर से उसने नाटक देखना शुरू कर दिया। ही लुक्ड एट द स्टेज, वो स्टेज पर तो देख रहा था, बट नो लॉन्गर फेल्ट हैप्पी। नो लॉन्गर, लेकिन अब वो हैप्पी महसूस नहीं कर रहा था। एंजाइटी वाज बिगनिंग टू ट्रेवल हिम। एंजाइटी वाज बिगनिंग टू ट्रेवल हिम। एंजाइटी, चिंता, उसको परेशान करना शुरू कर दी थी, कष्ट देना शुरू कर दी थी। ट्रबल मीन्स कष्ट होता है, एंजाइटी मीन्स चिंता। ड्यूरिंग द नेक्स्ट इंटरवल, आप जानते हैं फिल्मों में भी जब चलता है तो बीच में एक इंटरवल होता है, तो जो नेक्स्ट इंटरवल था, मध्यांतर का समय था, इंटरवल मीन्स बीच का समय। ही अप्रोच्ड जनरल बिजलाफ, वो जनरल बिजलाफ के पास पहुंचा। अप्रोच मीन्स होता है किसी की तरफ जाना। एंड मर्मर्ड, मर्मर्ड मीन्स होता है बुदबुदाना, बड़बड़ाना। आई स्नीज्ड ऑन योर एक्सीलेंसी, हे महोदय मैंने छींका। एक्सक्यूज मी, मुझे क्षमा कीजिए। यू सी, आपने देखा ही है, आई डिड नॉट डू इट टू डिस्टर्ब यू। अब फिर वहां वो कुछ बोल रहा था, देखिए डॉट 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 लिखा है कि मैं आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहता था। तो देखिए जनरल क्या कहता है, ओह इनफ ऑफ दैट। इनफ, इनफ मीन्स होता है मोर देन सफिशियंट इन इंग्लिश, हिंदी में पर्याप्त या ज्यादा। यहां इसका मतलब है इनफ ऑफ दैट, मतलब ज्यादा हो रहा है, ओह बहुत हो गया। आई हैड ऑलरेडी फॉरगॉटन अबाउट इट। ये फॉरगेट से बना है, फॉरगॉट एंड फॉरगॉटन। फॉरगॉटन मीन्स भूल जाना, ऑलरेडी माने पहले ही। आई हैड ऑलरेडी फॉरगॉटन, ये पास्ट परफेक्ट है, मैं पहले ही भूल चुका हूं। आप जानते हो मैंने 9th में भी बताया था, पास्ट परफेक्ट का यूज हम तब करते हैं जब भूतकाल में दो घटनाएं सब्सिक्वेंट होती हैं, वन आफ्टर अनदर होती हैं, तो जो न्यूअर इवेंट होती है वो पास्ट इंडेफिनिट में, और जो ओल्ड इवेंट होती है, पुरानी इवेंट होती है, उसके पहले की इवेंट होती है, उसको हम पास्ट परफेक्ट में लिखते हैं। आई हैड ऑलरेडी फॉरगॉटन अबाउट इट, मैं इसको पहले ही भूल चुका हूं। एंड यू कीप ऑन, कीप ऑन ये भी एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब है कंटिन्यू। यू कीप ऑन एट द सेम थिंग, तुम वही चीज को लेके बार बार अभी तक डिस्टर्ब किए जा रहे हो मुझको। सेड द जनरल, जनरल ने कहा। इम्पेसेंसली, इम्पेसेंट, पेशेंस मीन्स होता है धैर्य, इम्पेसेंस माने अधीरता से। ट्वाइचिंग हिज लोअर लिप, ट्वाइचिंग मीन्स होता है क्रोध से फड़फड़ाना, वाइब्रेट होना, कांपना। अपने निचले होठों को फड़फड़ाते हुए गुस्से से ऐसा बोला कि मैं पहले ही भूल चुका हूं, तुम क्यों मेरे पीछे पड़े हो। He says he has forgotten it, उसने कहा कि वह भूल गया है। But there is malice, malice, malice means होता है दुर्भावना। दुर्भावना मीन्स किसी का बुरा करने की सोच, किसी का नुकसान करने की सोच अगर आपके मन में है तो उसको हिंदी में दुर्भावना और इंग्लिश में मैलिस बोलते हैं। बट देयर इज मैलिस इन हिज आइज, कहता तो है कि मैं भूल गया हूं, लेकिन उसकी आंखों में क्या है,
गुस्सा है, दुर्भावना है, नाराजगी है। थॉट चर्बियाकॉफ ने सोचा। ग्लांसिंग एट द जनरल, जनरल के ऊपर नजर डालते हुए, सस्पिशसली, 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 सस्पिसी, सस्पिशसली, ओके, सस्पिशसली, शंका की दृष्टि से। ही वांट इवन स्पीक, वो बोलना भी नहीं चाहता, बात करना नहीं चाहता। आई मस्ट एक्सप्लेन दैट आई डिड नॉट मीन इट, मुझे निश्चित रूप से एक्सप्लेन करना चाहिए कि मेरा जानबूझकर उसके ऊपर छींकने का कोई मतलब नहीं था। दैट स्नीजिंग इज अ लॉ ऑफ नेचर, मैं उसको ये भी बताऊंगा कि जो स्नीजिंग है इज अ लॉ ऑफ नेचर, ये प्रकृति का नियम है। जैसे लॉ ऑफ ग्रेविटी होती है, लॉ ऑफ कंजर्वेशन होता है, उसी प्रकार लॉ ऑफ नेचर है, ये प्रकृति का नियम है कि छींकते हैं लोग। और इस ही माइट थिंक, और मीन्स अन्यथा, ही माइट थिंक, वो ये सोच बैठेगा, आई वाज स्पिटिंग, कि मैं उसके ऊपर थूक रहा था। स्पिटिंग मीन्स स्कैटरिंग ऑफ ड्रॉप ऑफ लिक्विड, पानी की बूंदों का फूंक के रूप में बाहर आना। इफ ही डज नॉट थिंक सो नाउ ही विल लेटर, कहता है यदि अगर वो अभी ना सोचता होगा कि ये मुझे जानबूझकर थूका है मेरे ऊपर, तो बाद में सोच लेगा कि मेरे ऊपर थूका है। देखिए यहां से पता चल रहा है कि चर्बियाकॉफ एक ही छोटी सी चीज को बार बार माइंड कर रहा है। ऑन रीचिंग होम, घर पहुंचने पर चर्बियाकॉफ टोल्ड हिज वाइफ, चर्बियाकॉफ ने अपनी पत्नी से बोला, कहा, ओके, अबाउट द इंसिडेंट, इंसिडेंट मीन्स होती है घटना, उस घटना के बारे में अपनी पत्नी को बताया। शी वॉज अलार्म्ड एट फर्स्ट, अलार्म मीन्स होता है चौकन्ना या सतर्क होना, तो शुरू में तो वो थोड़ा चौकन्ना हुई। बट व्हेन शी लर्नड दैट, जब उसको पता चला, लर्न माने सीखना भी होता है लेकिन यहाँ है पता चलना। व्हेन शी लर्न दैट, जब उसको पता चला कि बिजलॉफ वॉज नॉट हर हस्बैंड्स चीफ, कि जो बिजलाफ हैं, जनरल बिजलाफ जिसके ऊपर छींका है, ये उसके हस्बैंड के चीफ नहीं है। शी फेल्ट रीअश्योर्ड, रीअश्योर्ड मीन्स होता है रेस्ट, टू टेक रेस्ट, टू फील रेस्टेड, रिलैक्स्ड, तो थोड़ा रिलैक्स महसूस की। स्टिल यू मस्ट गो एंड अपोलोजाइज, अपोलोजाइज, वो पत्नी भी कहती है कि फिर भी तुम्हें जाना चाहिए। स्टिल यू मस्ट गो एंड अपोलोजाइज, और माफी मांगनी चाहिए। शी सेड, उसने कहा, ही माइट थिंक, वो ये सोचेगा, यू डोंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी, जनरल ये सोचेगा कि आपको सोसाइटी में, समाज में बिहेव करना नहीं आता। बिहेव मीन्स व्यवहार करना, शिष्टाचार आपको समाज में नहीं आता। दैट इज जस्ट इट, सेट चर्बियाकॉफ, मैं भी यही सोच रहा था। आई हैव अपोलोजाइज्ड, मैंने उससे माफी मांगी है। आई हैव अपोलोजाइज्ड, बट ही एक्टेड सो क्यूरियसली, लेकिन उसने इस प्रकार का व्यवहार किया, अजीब व्यवहार किया। क्यूरियसली मीन्स होता है स्ट्रेंज, विचित्र, अजीब व्यवहार किया। एक्टेड मीन्स कार्य करना या व्यवहार करना। ही डिड नॉट से एनीथिंग सेंसिबल, उसने मुझसे कोई भी बात तर्कपूर्ण सार्थक बात नहीं की है। सेंसिबल मीन्स सार्थक। बट देन देयर वॉज नो टाइम फॉर कन्वर्सेशन, लेकिन उस समय मुझे ज्यादा कन्वर्सेशन यानी बातचीत करने का मौका ही नहीं मिला। द फॉलोइंग डे चर्बियाकॉफ शेव्ड,
चर्व्यकाफ ने दाढ़ी बनाई। शेविंग को दाढ़ी बनाने को शेव बोलते हैं, शेव, SHAVED, शेव। wore his new uniform, wore ये वियर का पास्ट फॉर्म है, WEAR वियर मीन्स पहनना और WORE वोर मीन्स पहनना। his new uniform and went to Bijraf's office, और बिजराफ के ऑफिस में गया। to explain things to him, उसको सारी घटना, सारी चीजें फिर से एक्सप्लेन करने के लिए, बताने के लिए, वर्णित करने के लिए। इन द जनरल्स रिसेप्शन रूम, जनरल का जो आगंतुक कक्ष था, रिसेप्शन रूम था जहां लोग आके बैठते हैं, देयर वाज अ लार्ज क्राउड ऑफ पटिशनर्स, वहां आवेदनकर्ताओं की भीड़ लगी थी। क्राउड मीन्स भीड़ होता है और पटिशनर्स मीन्स होता है याचनाकर्ता या आवेदनकर्ता। सिटिंग एट अ लार्ज टेबल इन द सेंटर ऑफ द रूम, सिटिंग एट द लार्ज टेबल, बड़ी सी टेबल है वहां, उसके सेंटर में वो बैठा है रूम के। वाज द जनरल हु हैड ऑलरेडी बिगन हिज रिसेप्शन, जो पहले ही रिसेप्शन यानी लोगों से मिलना शुरू कर दिया है। हैड ऑलरेडी फिर से आया है, पास्ट परफेक्ट। आफ्टर ही हैड इंटेरोगेटेड, ध्यान से, इंटेरोगेटेड, आफ्टर ही हैड इंटेरोगेटेड several of the petitioners, जब उसने कई सारे petitioners से इंटरोगेट कर लिया, बातचीत कर ली, प्रश्न पूछ लिए, जानकारी ले ली, the general raised his eyes to चर्व्यकाफ। raised means होता है नजरें उठाना, उठाना, अपनी आंखें उठाकर जनरल की चर्व्यकाफ की तरफ देखा। चर्व्यकाफ कहता है, yesterday at the upper house, if you remember, your excellency, कल, yesterday मैंने कल, at the upper house, नाटक घर में, if you remember, यदि आपको याद हो, your excellency, हे महोदय, the little official began, इस प्रकार से वो छोटा अधिकारी शुरू हुआ। begin से बना है began। I sneezed, मैंने छींका, and accidentally spattered on you, और दुर्घटनावश उसके छींटे, spattered means छींटे, आपके ऊपर आ गए। एक्सक्यूज मी, मुझे क्षमा कीजिए। अब देखिए जनरल कहता है, क्या कहता है, यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन, तुम फिर से वही बात करने आ गए। यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन, तुम फिर से वही बात चालू कर दिए। व्हाट नॉनसेंस, बेवकूफ हो क्या। व्हाट कैन आई डू फॉर यू, अच्छा बताओ मैं क्या करूं, तुम ही बताओ मैं क्या करूं, तुम्हारे ऊपर छींक दो, ऐसा उसने नहीं बोला। चर्व्यकाफ टर्न पे, चर्व्यकाफ का रंग उड़ गया। टर्न माने मुड़ना नहीं है, यहां पेड़ का मतलब है उसका रंग उड़ जाना, पीला पड़ जाना। He won't speak to me, he will not speak to me, want is the short form of will not, वो मुझसे बात नहीं करता यार। He said to himself, चर्व्यकाफ अपने आप से बोला। That means, इसका मतलब ये है कि he is angry, वो गुस्सा है। Angry means गुस्सा। I must explain the whole thing to him, मुझे पूरी चीज, होल मीन्स संपूर्ण, कंप्लीट चीज फिर से एक्स को एक्सप्लेन करनी चाहिए, एक्सप्लेन करनी चाहिए। When the general had finished his interview, जब जनरल ने सबका इंटरव्यू फिनिश्ड कर दिया, पूरा कर दिया, with the last petitioner, अंतिम पिटिशनर भी खत्म, and was leaving, और बस लीव करने वाला था, जाने वाला था, चर्व्यकाफ स्टेप्ड अप, स्टेप अप माने आगे बढ़ना, टू मूव फॉरवर्ड, टू हिम उसकी तरफ, एंड ममर्ड बड़बड़ाया, क्या बड़बड़ाया, योर एक्सीलेंसी, हे महोदय, इफ आई डेयर टू ट्रबल यू, यदि मैं आपको कष्ट देने का साहस करूं, डेयर
डेयर मीन्स होता है साहस, ये एक मॉडल वर्ब है। जैसे कैन, कुड, मे, माइट, ये मॉडल वर्ब्स होती हैं, तो यहाँ डेयर भी मॉडल वर्ब्स। ट्रेवल में पहले ही बताया, कष्ट। यदि मैं आपको कष्ट देने का साहस करूं, इट इज ओनली आई कैन एश्योर यू, मैं आपको ये विश्वास दिलाना चाहता हूं, सुनिश्चित करना चाहता हूं, फ्रॉम अ फीलिंग ऑफ रिपेंटेंस। रिपेंटेंस मीन्स पछतावा, मुझे उस चीज का पछतावा भी है। आई डिड नॉट स्नीज ऑन पर्पज। आई डिड नॉट स्नीज ऑन पर्पज का मतलब है कि मैं जानबूझकर नहीं छींका। ऑन पर्पज, मेरा उद्देश्य नहीं था आपके ऊपर छींकने का। योर एक्सीलेंसी, यू मस्ट नो दैट, हे महोदय आपको ये समझना चाहिए। द जनरल मेड अ फियरफुल फेस। जनरल ने एक डरावना चेहरा बनाया, फियरफुल, डरावना। एंड वेव्ड हिज हैंड इन डिस्पेयर, और निराशा में अपना हाथ लहराता है। वेव मीन्स होता है लहराना, और वैसे वेव मीन्स लहर भी होती है पानी की। यू आर सिंपली जोकिंग सर, जनरल बिजराफ कहता है जनरल चर्वियाकाप से कि यार तुम मजाक बना रही हो मेरा। ही सेड, डिसअपियरिंग बिहाइंड द डोर। इतना कहते हुए वो पिछले दरवाजे से बाहर चला गया, डिसअपियर हो गया, गायब हो गया। फिर चर्वियाकाप सोचता है, देखिए, ही सेज आई एम जोकिंग। वह बताओ, वो कह रहा है कि मैं जोकिंग कर रहा हूं, मैं मजाक कर रहा हूं। मैं मजाक थोड़ी कर रहा हूं, आपको लग रहा है मैं मजाक कर रहा हूं। थॉट चर्वियाकाप, चर्वियाकाप ने सोचा, बट देयर इज नो जोक अबाउट दिस एट ऑल। लेकिन जो मैंने बोला है, इसमें तो कोई बीरबल के चुटकुले नहीं थे, इसमें तो कोई जोक नहीं था। ही इज अ जनरल, वो एक जनरल है, वो एक बड़ा अधिकारी है। एंड ही कैन नॉट अंडरस्टैंड व्हाट अ कॉमन मैन लाइक मी। वो इतना नहीं समझ सकता कि एक छोटा सा कॉमन मैन, आम आदमी, लाइक मी, मेरे जैसा, इज गोइंग थ्रू। इज गोइंग थ्रू, ये गोइंग थ्रू जो है ये गो थ्रू है, गो से गोइंग बना है, थ्रू, गो थ्रू। गो थ्रू मीन्स होता है कष्ट सहना, कठिनाई से गुजरना। वो ये कहता है कि जनरल को ये समझ में नहीं आ रहा कि मेरे जैसा एक सामान्य कॉमन आदमी कितने कष्ट से गुजर रहा है, कितनी कठिनाई से गुजर रहा है, उसको कितना कष्ट हो रहा है। आई एम नॉट गोइंग टू बेग, मैं फिर से उससे विनती करने नहीं जाऊंगा। बेग, बेग मीन्स होता है विनय करना, निवेदन करना। दैट मैन, उस आदमी से, पार्डन अगेन, क्षमा मांगने। आई विल राइट हिम अ लेटर, मैं उसको एक चिट्ठी लिखूंगा। अब मैं मौखिक नहीं, अब मैं लिखित में उसको बताऊंगा कि मैं छींका हूं कि नहीं हूं। बट आई विल नॉट कम हियर अगेन, लेकिन मैं दोबारा यहां नहीं आऊंगा। चर्वियाकाफ कुड नॉट स्टॉप थिंकिंग। चर्वियाकाफ की जो थिंकिंग थी, दिमाग में वो जो चल रहा था, वो रुका नहीं, स्टॉप नहीं हुआ। अबाउट द इंसिडेंट, उस घटना के बारे में। एज ही वॉक्ड होमवर्ड, जब वो घर की तरफ चला। होमवर्ड, आप बैकवर्ड, फॉरवर्ड, अपवर्ड, डाउनवर्ड पढ़े हैं, आज यहाँ होमवर्ड्स आया है। होमवर्ड्स मीन्स घर की तरफ। ही डिड नॉट राइट दैट लेटर टू द जनरल, उसने जनरल को पत्र भी नहीं लिखा। ही थॉट एंड थॉट एंड थॉट, वो लगातार थॉट, सोचता रह गया। बट ही कुड नॉट थिंक ऑफ एनीथिंग टू राइट, सोचता तो रह गया लेकिन लिखने लायक वो कुछ नहीं सोच पाया। ही कुड नॉट थिंक ऑफ एनीथिंग टू राइट, लिखने के लिए उसने कुछ नहीं सोचा। ही डिसाइडेड टू गो बैक टू द जनरल द फॉलोइंग डे एंड एक्सप्लेन एवरीथिंग इन पर्सन। जब वो कुछ लिख नहीं पाया तो उसने डिसाइड किया कि वो गो बैक, फिर से जाएगा जनरल के पास। द फॉलोइंग डे, फॉलोइंग डे मीन्स होता है अगले दिन। एंड एक्सप्लेन एवरीथिंग इन पर्सन, और हर चीज
पर्सनल जाके व्यक्तिगत मिलकर बताएगा। चलिए फिर से पहुंच गया, अगले दिन ही पहुंच गया। आई केम यस्टरडे एंड ट्रबल्ड योर एक्सीलेंसी। कहता है कि सर कल मैं आया था और आपको कष्ट दिया था। ही मम्बल्ड, बुदबुदाया। अब उसकी आवाज कांप रही है, उसके मुंह से आवाज ठीक से निकल नहीं रही है, इसलिए यहां मम्बल्ड आया है। जब आपकी बात स्पष्ट रूप से न निकल पाए, हकला रहे हैं। ही मम्बल्ड एज ही फेस्ड द जनरल। जैसे ही उसका सामना हुआ, फेस्ड माने चेहरा नहीं, यहाँ फेस्ड वर्ब है। वर्ब मीन्स एक्शन वर्ड है। जैसे ही उसका सामना हुआ, बट नॉट विथ द आइडिया ऑफ जोकिंग। मैं आपको कल कष्ट तो दिया था, लेकिन मेरा उद्देश्य आपका जोक, आपका मजाक उड़ाना नहीं था। योर एक्सीलेंसी रिमार्क्ड, ऐसा उसने कहा। आई वॉन्टेड टू आस्क फॉर योर फॉरगिवनेस। मैं केवल आपसे क्षमा मांगना चाहता था। फॉरगिवनेस मीन्स होता है क्षमा करना या क्षमा देना। बिकॉज व्हेन आई स्नीज्ड, क्योंकि जब मैं आप पर छींका, आई डिड नॉट ड्रीम ऑफ जोकिंग। उस समय मैं कोई जोक का स्वप्न भी नहीं देख रहा था, तो आपसे मैं जोक कैसे कर सकता हूं, मजाक कैसे कर सकता हूं। हाउ कुड आई डेयर डू सच अ थिंग। जिस चीज को मैं सपने में भी नहीं सोचता, उसको मैं यथार्थ में आपके सामने कैसे कह सकता हूं, कैसे मैं आपका मजाक उड़ा सकता हूं। टू जोक वुड बी टू शो नो रिस्पेक्ट फॉर पर्सन्स। किसी का मजाक उड़ाने का मतलब है कि हम उस पर्सन की रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, उसका आदर नहीं करते हैं। तो देखिए जनरल बिजलाप क्या कहते हैं, गेट आउट, रोअर्ड द जनरल। जनरल जो था दहाड़ते हुए बोला, निकल जाओ यहां से। सडनली क्वेकिंग एंड गोइंग रेड। क्वेकिंग मीन्स होता है कांपना, गुस्से से कांपना, अचानक गुस्से से कांपते हुए, एंड गोइंग रेड इन द फेस, चेहरा लाल करते हुए उसने बोला जोर से, गेट आउट, निकल जाओ। व्हाट, क्या, विस्पर्ड चर्बियाकाव। चर्बियाकाव फुसफुसाया है, कहता है गेट आउट। ही वॉज हॉरिफाइड। हॉरिफाइड मीन्स होता है फियरफुल, अफेड, डर जाना। ही वॉज हॉरिफाइड टू सी द जनरल सो एंग्री। जनरल को इतना गुस्से में देखकर वो टूट गया, वो अंदर से पूरा हिल गया था। समथिंग सीम्ड टू ब्रेक इनसाइड चर्बियाकाव। समथिंग, कुछ, सीम्ड मीन्स प्रतीत होना, टू ब्रेक, टूटता हुआ, इनसाइड अंदर की तरफ, चर्बियाकाव, चर्बियाकाव के अंदर कुछ टूटा ऐसा महसूस हुआ। ही स्टम्बल्ड थ्रू द डोर। वो बड़ी कठिनाई से दरवाजे की तरफ घिसटा, एंड आउट इनटू द स्ट्रीट, और सड़क पर आ गया। He could not see or hear a thing. वो ना तो उसको कुछ दिख रहा था, ना उसको कुछ सुनाई दे रहा था। And he crawled along the pavement. Crawl means होता है मैकेनिकली चलते जाना। Crawl means एक तरह से घिसटना होता है। तो उसको स्वयं पता नहीं था कि मैं चल रहा हूं कि नहीं। वो पेवमेंट यानी फुटपाथ, जो सड़क के किनारे पट्टियां बनी होती हैं पैदल चलने के लिए, उनके सहारे चलता रहा। ही वॉक्ड होम मैकेनिकली, जैसे कोई मशीन चली जा रही हो, उसी प्रकार वो भी घर की तरफ चला गया। एंड व्हेन ही रीच्ड देयर, जब वहां पहुंचा, ही रे डाउन ऑन अ सोफा, तो वह एक सोफे में लेट गया, रे डाउन, लेट गया। विदाउट विदाउट टेकिंग ऑफ हिज यूनिफॉर्म, बिना अपनी यूनिफॉर्म को टेक ऑफ किए, उतारे। एंड डाइड, मर गया।
सो इसको लिखा था एंटोन चेकोव ने। बड़ी ही इंटरेस्टिंग स्टोरी थी। ये एक स्टोरी थी जिसमें हमको ये सोचने को मजबूर किया है कि आखिर हमें किसी चीज पर कितना विचार करना चाहिए, किसी चीज को कब तक सोचना चाहिए। क्या उसको इतना ज्यादा सोचना चाहिए? क्या वो घटना इतनी बड़ी है या हम उसको बड़ा बना रहे हैं? तो इस प्रकार से इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन हो गया है। इसके क्वेश्चन आंसर्स और बाकी एक्सरसाइज हम अगले वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।